बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं इंजीनियर मोहम्मद शहजाद और आप देख रहे हैं कंस्ट्रक्शन हैक्स। जैसा कि हमारी हाउस कंस्ट्रक्शन सीरीज़ चल रही है जो कि 3 फेजेस पर मुश्तमिल थी। पहला फ़ेज़ था प्लानिंग फ़ेज़, दूसरा था मटेरियल सिलेक्शन फ़ेज़, थर्ड था कंस्ट्रक्शन सुपरविजन। तो हमारे 2 फेजेस जो है वो कंप्लीट हो चुके हैं। प्लानिंग फ़ेज़ जिसमें हमने डिस्कस किया था कि किस तरीके से हम अपने घर का लेआउट प्लान कर सकते हैं, कौन कौन सी ज़रूरी ड्राइंग्स हैं जो घर बनाने से पहले हमें तैयार करवानी चाहिए, खुद से हम किस तरीके से जो है वो अपने घर का प्लान बना सकते हैं, कौन सी बेस्ट मोबाइल एप्लीकेशंस हैं जिनको यूज़ करके अपने घर का लेआउट प्लान खुद से बना सकते हैं। इसके बाद हमने मटेरियल सिलेक्शन फ़ेज़ में हमारे जो फंडामेंटल मटेरियल्स हैं, स्टील है, सीमेंट है, ब्रिक है, सैंड है, क्रश है और वाटर है, इनको हमने 1 बाय 1 डिस्कस किया था, जिनमें हमने ये देखा था कि हम परचेज़ करने से पहले किन बातों का ख्याल रखें, इनकी क्वालिटी को किस तरीके से चेक करें ताकि बाद में हमें यूज़ करने के बाद हमें किसी भी किस्म की प्रॉब्लम का सामना ना करना पड़े। हमारा जो थर्ड फेज़ है अब हम वो स्टार्ट करने जा रहे हैं जो कि कंस्ट्रक्शन सुपरविजन पर मुश्तमिल है, जिसमें हम कंस्ट्रक्शन के तमाम स्टेप्स 1 बाय 1 डिस्कस करेंगे। लेआउट से लेके आपके घर की फिनिशिंग तक, आपके घर के पेंट तक आने वाले जितने भी हमारे स्टेप्स हैं उनको हम डिस्कस करेंगे कि आप ख़ुद से किस तरीके से सुपरवाइज़ करें, कौन सी ऐसी मिस्टेक्स होती हैं जो अक्सर हम कर जाते हैं और बाद में हमें पता चलता है, जिनको ड्यूरिंग कंस्ट्रक्शन ही चेक करना बहुत ज़रूरी होता है। तो इन सब स्टेप्स को हम आने वाली वीडियोज़ में 1 बाय 1 डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि जब हम प्लान कर लेते हैं, प्रॉपर अपने घर की ड्राइंग्स बनवा लेते हैं, उसके बाद हम मटेरियल भी परचेज़ कर लेते हैं, सुपरविजन फ़ेज़ जो है उसके स्टार्ट होने से पहले एक और स्टेप होता है कि हम किस तरीके से ठेकेदार को सिलेक्ट करें। यानी कि हमें ठेका देना होता है, काम स्टार्ट करवाने के लिए हमें किसी ना किसी को काम देना होता है, क्योंकि ख़ुद से तो हम कर नहीं सकते। तो इसलिए हम अपने थर्ड फेज़ यानी कि कंस्ट्रक्शन सुपरविजन को डिस्कस करने से पहले ये डिस्कस करेंगे कि हम ठेकेदार को सिलेक्ट करते हुए कौन सी गलतियां करते हैं, ठेकेदार को सिलेक्ट करते हुए किन बातों का ख्याल रखना चाहिए, और आफ्टर सिलेक्शन यानी कि जब आप कॉन्ट्रैक्टर को सिलेक्ट कर लें उसके साथ एग्रीमेंट कौन सा करना है और उस एग्रीमेंट में आपने क्या क्या लिखवाना है। तो हम पहले ये डिस्कस करेंगे, उसके बाद हम कंस्ट्रक्शन सुपरविजन की तरफ जाएंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें ताकि आने वाली तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और इसी तरह अगर आप घर बना चुके हैं या बना रहे हैं या आपने घर बनाया हुआ है और आपको डिफरेंट प्रॉब्लम का सामना है, तो आप अपनी प्रॉब्लम नीचे कमेंट में हमसे पूछ सकते हैं। हम आपको उसका बेस्ट और इकोनॉमिकल सोल्यूशन प्रोवाइड करेंगे। तो मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।